एक मिनट रुकना भाई। आप लोग बड़े-बड़े सिंगर्स को सपोर्ट करते हो, कभी गरीब को भी सपोर्ट कर दो। और मैं ऐसा नहीं कह रहा सपोर्ट करने को, पहले इस गरीब की आवाज़ को सुनो। अगर इसकी आवाज़ आपको ज़रा भी अच्छी लगे, आपके दिल को ज़रा-सा भी छुए, तभी आप इस वीडियो को लाइक करना और इस गरीब के लिए कमेंट करना। वरना मैं नहीं कहता लेकिन हाँ, इतना ज़रूर कहूँगा, आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। तभी आपको पता चलेगा कि इसकी आवाज़ अच्छी है या कैसी है। चलिए स्टार्ट करते हैं। मेरे नैना सावन भादो, फिर भी मेरा मन प्यासा, फिर भी मेरा मन प्यासा। मेरे नैना सावन भादो, फिर भी मेरा मन प्यासा, फिर भी मेरा मन प्यासा। ये बात पुरानी है, ये बरसों पुरानी है। क्या सोचूं कुछ याद नहीं है, क्या सोचूं नहीं भूले हो सावन के झूले। मेरा झाड़ टूट गया इसलिए बात। कोई बात नहीं, कोई ना। हो सावन के झूले, रुत आए रुत जाए अकेसे, आशा और निराशा, फिर भी मेरा मन प्यासा।